हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है कूल टेक मुकेश इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप अपना जो रिंगटोन होता है उसमें वीडियो रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों, जैसे कि आपको बता देता हूं दोस्तों, जैसे फ़ोन आने पर वीडियो सहित दोस्तों रिंगटोन बजेगा दोस्तों। और दोस्तों, अपने दोस्तों को आप दिखाइएगा तो दोस्त लोग आपको कहेंगे कि कहाँ से लाए दोस्तों। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और दोस्तों बेल आइकन को भी दबाइएगा ताकि इसी तरह का वीडियो हम आपके लिए हरदम इस चैनल पर डालते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता देता हूं कि कैसे वीडियो रिंगटोन बजता है। तो चलिए, आपको हम दूसरे मोबाइल से कॉल कर रहे हैं आपके सामने में। जैसे कि हमने कॉल कर दिए, अब यहाँ आ जाएगा, रिंगटोन बजने लगा। अरे हितई में आई के हिलावतारी टोला, हितई में आई के, अरे हितई में आई के बहुत अच्छा दोस्तों है, देख सकते हैं आप स्क्रीन पर कितना मस्त लग रहा है वीडियो। इसी तरह आप भी लगा सकते हैं। यहाँ से कॉल को आप कट भी कर सकते हैं और कॉल को रिसीव भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ से हमने कॉल को काट दिए। तो फ्रेंड, इसी तरह आप भी लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है फ्रेंड्स, हमारे पास एक ऐप्स है दोस्तों। इस ऐप्स का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे दोस्तों, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे कि हमने ऐप्स को ओपन कर रहे हैं दोस्तों, आपके सामने में ओपन किए ऐप्स को, कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल कर आएगा। यहाँ गेट स्टार्टेड है, इस पर क्लिक करेंगे एक बार। बस दोस्तों, इतना काम हो गया। और यहाँ डिफ़ॉल्ट फ़ोन ऐप से इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से सेट, इसको जो मांगेगा परमिशन इसको अलाउ कर देंगे। गेट स्टार्टेड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। एक मिनट दोस्तों, यहाँ कनेक्शन डाटा ऑफ है, इसीलिए बता रहा है दोस्तों। इसको डाटा ऑन कर काम जो भी करना है होगा। तो यहाँ गेट स्टार्ट है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक किए दोस्तों, कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल कर आएगा दोस्तों। यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दिए। लॉगिन हो रहा है दोस्तों, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों, इस तरह का कुछ इंटरफेस खुल कर आएगा दोस्तों, जैसे कि आप हमारे मोबाइल में अभी देख रहे हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है कैमरा, यहाँ व्हाट्सअप। जैसे कि दोस्तों, आपके मोबाइल में पहले से रिंगटोन होगा, या मतलब मैंने कुछ भी होगा, गाना 30 सेकेंड से नीचे का होगा, वो अपने आप आ जाएगा। तो इसको कैसे सेट करेंगे, यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। सर्च वीडियो रिंगटोन जो होगा, यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। और यहाँ आपके मोबाइल में जो होगा वो भी लगा सकते हैं। जैसे कि हमने लगाए हैं दोस्तों, यहाँ व्हाट्सअप में था दोस्तों। इसी तरह इसको हटा देते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, यही रिंगटोन हमने लगाए हुए हैं दोस्तों। कितना मस्त रिंगटोन बज रहा था दोस्तों। इसी तरह आप भी लगा सकते हैं। तो यहाँ लिखा है, रिंगटोन का ऑप्शन दिया है यहाँ पर, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर देख सकते हैं दोस्तों, रिंगटोन सेट हो गया। यहाँ से बैक आएंगे दोस्तों, यहाँ से बैक आएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, इसी तरह आप भी रिंगटोन लगा सकते हैं। और दोस्तों, एक बार और आपको बता देता हूँ दोस्तों, फिर से कॉल कर दोस्तों कि बज रहा है कि ना दोस्तों। इसी तरह आप भी बजा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अभी तक आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि इसी तरह का वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, कितना मस्त लग रहा है दोस्तों। इसी तरह आप भी लगा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।